व्यूअर्स आज मैं आपके साथ बहुत ही यूनिक और ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ रमज़ान आ रहा है अवतारी में जूसेस बहुत ज़्यादा लिए जाते हैं आज मैं आपके साथ मटका लिमका की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है इसे अवतार में ज़रूर ट्राई करिएगा आप इसे अवतार में बनाएंगे जब इसे पियेंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल रिफ़्रेश हो जाएंगे इसका फ़्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा और इसको बनाना भी बहुत आसान है और ये चंद मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगा मटका लिमका बनाने के लिए मैंने छः अदद लीमू ले लिए हैं सबसे पहले मैं इन्हें दरमियान में से काट लूँगी इस तरह से सारे लीम काट लिएगा आपने इनका छिलका नहीं उतारना है सिर्फ दरमियान में से ही काटना है ये सारे लीमू मैंने काट लिए हैं अब मैं इनके बीज निकाल लूँगी सारे इस तरह से सारे बीज निकाल लीजिएगा छुरी की नोक से और चेक कर लीजिएगा कहाँ कहाँ बीज हैं ये देखें सारे बीज इस तरीके से निकालते जाइएगा ये मैंने सारे बीज निकाल लिए हैं और फेंक दिए हैं हमने लीमू छिलके के साथ ही यूज़ करने हैं हम अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं ब्लेंडर का जग ले लिया है मैंने ये सारे लीमू मैंने इसमें डाल दिए हैं अब मैं इसके अंदर पुदीना डाल दूंगी पुदीने के पत्ते लिए हैं मैंने एक चम्मच पुदीने से आप बहुत ज़्यादा रिफ़्रेश हो जाएंगे जब पुदीना यूज़ करेंगे एक कप मैंने चीनी का डाल दिया है इसमें भरकर जो घर का नॉर्मली कप होता है वन फोर टी मैंने इसमें काली मिर्च डाल दी है और आधा चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें नमक का नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं वन थर्ड चम्मच भी कर दिएगा एक कप मैंने इसमें भरकर पानी का डाल दिया है अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे अच्छे तरीके से चार से पाँच मिनट तक आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है नी के पत्ते इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और पीस जाए और छिलके भी पीस जाए जब तक इसको ब्लेंड करते रहिएगा कि जब तक इसके ऊपर झाग ना आ जाए ये हमारा मज़ेदार सा का ब्लेंड हो रहा है अफतारी में इस रेसिपी को बनाइएगा और इन्जॉय करिएगा तकरीबन चार मिनट हो गए हैं लिमका को ब्लेंड होते हुए ये ब्लेंड हो गया है अब इसे एक बाउल में निकाल लूँगी अब मैं इसके अंदर एक लीटर पानी डाल दूँगी ये मैंने जग से ही एक लीटर नाप कर इसमें डाल दिया है अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे छेली मोह से आपका तीन लीटर जूस आराम से बन जाएगा ये सारा मैंने मिक्स कर लिया है अब हम ले लेंगे मिट्टी के मटके मिट्टी के मटकों को मैंने पानी में भिगोकर अच्छी तरह से वॉश कर लिया है ये देखें ये मैंने बर्फ़ ले ली है बर्फ़ के मैंने क्यूब नहीं लिए हैं बर्फ़ को मैंने कूटा है आप भी कूट लीजिएगा ताकि क्रश हो जाए अच्छे तरीके से ये सारे मटकों में हम डाल देंगे जितनी आपको पसंद हो उतनी डाल लीजिएगा ये सारी बर्फ़ मैंने डाल दी है अब हम इसके अंदर लेमन का जूस डाल देंगे जो हमने बनाया है इसे मैं एक बार दोबारा मिक्स कर लूँगी तकरीबन आधा मटका जूस से भर लिएगा इससे ज़्यादा नहीं भरना है आपने ये देखें आधा मटका मैंने भर लिया है दूसरा भी सारे मटके इसी तरीके से भर लिएगा तकरीबन दो डोंगी आपकी एक मटके में आ जाएगी हम आखिरी मटका भी ऐसे ही भर लेंगे ये हमारे मटके भर गए हैं अब मैं इसके अंदर पुदीने के पत्ते डाल दूंगी दो तीन पत्ते एक मटके में डाल दिएगा इसका बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा इसमें अब मैंने सरप्राइज की एक डेढ़ लीटर की बोतल ले ली है वो हम इसमें डाल देंगे आप कोई भी वाइट सोडा यूज कर लिएगा आधा हमने लिमका डाला है और आधा हमने सोडे से इसे फिल किया है सारे मटकों को हम फिल कर देंगे इसी तरीके से ये देखें सारी बर्फ ऊपर आ गई है इसकी इस स्टेज पर आप इसमें नमक भी और ऐड कर सकते हैं अगर नमक ज़्यादा पसंद करते हैं तो ये हमारे सारे मटके फिल हो गए हैं ये हमने डेकोरेट कर लिया है हमने मटकों को अब मैं इसके अंदर स्ट्रॉ लगा दूंगी और इसे मिक्स कर देंगे अच्छे तरीके से एक बार इसे मिक्स कर लिएगा ताकि कोल्ड ड्रिंक इसके अंदर अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए ये देखें जी हमारे ज़बरदस्त से मटका लिमका बिल्कुल रेडी है इसे अफ्तार में ज़रूर ट्राई करिएगा आप इसे पियेंगे तो बिल्कुल रिफ़्रेश हो जाएंगे अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन के बटन को हिट कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा